तो गाइस हमेशा की तरह आज भी मैं आप लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया वीडियो लेके आया हूँ, बहुत यूनिक कंटेंट लेके आया हूँ। इस टाइप का कंटेंट मैंने आज तक अपने किसी भी चैनल पे आप लोगों को प्रोवाइड नहीं किया। आज मैं आप लोगों को कुछ इतना बड़ा डाटा प्रोवाइड करने वाला हूँ जो कि YouTube के अंदर आपको किसी ने भी आज तक इतना बड़ा डाटा प्रोवाइड नहीं किया होगा। बेसिकली आज का जो मेरा वीडियो है वो वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड है। वीडियो एडिटिंग के अंदर आपको काफी सारे मटेरियल की जरूरत पड़ती होगी जिसको यूज करके आप अपनी वीडियो एडिटिंग जो है वो काफी ज्यादा इजी कर लेते हैं। मार्केट में वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड काफी सारे सॉफ्टवेयर हैं जैसे कि आफ्टर इफेक्ट हो गया, प्रीमियम प्रो हो गया, डेविंसन हो गया, फाइनल कट प्रो है, एडीएस है, फिल्मोरा है, ठीक है, और भी काफी सारे हैं। तो ये सारी चीजें जो आज मैं आप लोगों को प्रोवाइड करने वाला हूँ वो सारी की सारी चीजें आपके वीडियो एडिटिंग के हर एक सॉफ्टवेयर के अंदर वर्क करने वाली है। और आज जो मैं आप लोगों को डाटा प्रोवाइड करूंगा उसका जो साइज है वो 2000 GB है। ठीक है, 2000 GB का मतलब समझ लो कि 2 TB का आपको डाटा मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ। अब 2 TB का डाटा आपको डाउनलोड करना है तो आपके पास इंटरनेट भी बढ़िया होना चाहिए। अगर आप वीडियो मिक्सिंग का काम करते हो तो डेफिनेटली आपके पास वाईफाई लगा होगा, तो आप वन बाय वन डाउनलोड करना। ऐसा नहीं है कि एक ही सिंगल फाइल मैं आपको दे रहा हूँ जो कि 2 TB की आप सीधा डाउनलोड करनी पड़े आपको। वो स्टेप बाय स्टेप आप डाउनलोड कर सकते हो, आपको बकायदा नेम के साथ ही होगा। आप नाम पढ़ो, समझ आता है तो आप उसको डाउनलोड करो, नहीं आता तो आप उसको छोड़ सकते हो। जरूरी नहीं है कि आपको पूरा डाटा ही डाउनलोड करना है। तो जो मैं आज आप लोगों को प्रोवाइड करने वाला हूँ ये बंडल पैक है, ये वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड है। अगर आपका वीडियो एडिटिंग का वर्क और आप मेरा वीडियो देख रहे हैं, इस फाइल के लिए आप इंटरेस्टेड हैं, वीडियो के साथ आप बने रहें। अगर चैनल पे आप पहली बार आए हैं, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन आप जरूर दबाएं, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सही टाइम तक पहुंच जाएगी और आप मेरे चैनल से काफी सारे बेनिफिट ले सकते हैं। आपको स्क्रीन के ऊपर एक नंबर दिखाई दे रहा होगा, ये मेरा व्हाट्सअप का नंबर है। व्हाट्सअप के थ्रू आप मेरे से कॉन्टेक्ट करके काफी सारे सॉफ्टवेयर हर एक कैटेगरी के बहुत ही ज्यादा लो प्राइस में आप परचेज कर सकते हैं। तो एक बार आप मेरे से कॉन्टेक्ट जरूर करें। तो गाइस टाइम वेस्ट नहीं करते, सीधा चलते हैं अपने सब्जेक्ट की तरफ। हेलो फ्रेंड्स, रोज एडिटर चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज मैं आप लोगों को अपने इस वीडियो के थ्रू 2000+ GB का डाटा प्रोवाइड करने वाला हूं जो कि वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड है। ये एक बंडल पैक है। अगर आप वीडियो एडिटिंग करते हैं तो ये डाटा आपका बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। मैं आपको इस वीडियो के अंदर सबसे पहले बताऊंगा कि कैसे आपको ये डाउनलोड करना है। उसके बाद मैं आपको कुछ फाइल का रिव्यू दे दूंगा जिससे कि आप समझ सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कैसे आपको ये डाउनलोड करना है। तो गैस आपको डाउनलोड कैसे करना है वो आप देख लो। जैसे कि आप यहाँ पे मेरे वीडियो पे हैं, यहाँ से थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन एरिया, यहाँ पे मोर लिखा है, मोर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपके पास डाउनलोड लिंक आपको दिखाई दे जाएगा। ठीक है, ये जो ब्लू कलर का, इस पे आप क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने मेरी वेबसाइट ओपन होगी। यहाँ पे ओपन हो रही है, यहाँ से आप थोड़ा सा नीचे करते जाएंगे। ये सारा का सारा इसका डिस्क्रिप्शन एरिया है, अगर पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। यहाँ पे कुछ सैंपल्स है, तो ऐसे करके आपको नीचे जाना है पूरा। आप आ जाएंगे यहाँ पर, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपके पास लिखा हुआ आ जाएगा डाउनलोड लिंक, जो ये रेड कलर का, आपको इसको क्लिक करके डाउनलोड करना है। लेकिन डाउनलोड करने से पहले आप इसको जरूर पढ़ें। यहाँ पे लिखा हुआ है आप अपनी मर्जी से जितना चाहे उतना डोनेट कर सकते हैं। आपका हर छोटा सा योगदान मेरे हर हार्ड वर्क को आगे बढ़ाने में मदद करेगा। तो यहाँ पे आपके पास ये QR कोड है। मैं आप लोगों के लिए काफी सारी चीजें यूट्यूब पे लेके आता हूँ जो कि 99% वो फ्री ऑफ कॉस्ट रहती है। जो भी चीज मैं आप लोगों के लिए लेके आता हूँ, जो भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ, बहुत हार्ड वर्क से बनाया जाता है। आप लोगों के लिए मैं काफी ज्यादा हार्ड वर्क करता हूँ, तब जाके वो फाइल आप तक पहुंचती है, और मेरी फाइलों में कोई पासवर्ड भी नहीं होता है। तो गैस आप अपनी मर्जी से कुछ भी डोनेट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने QR कोड दिया हुआ है, आप अपनी मर्जी से जो भी आपको बन पड़े अमाउंट, आप एक छोटा सा भी अमाउंट पे कर सकते हैं, जिससे कि आपके छोटे से योगदान से मेरे हार्ड वर्क को एक पुशअप मिलेगा और मैं आप लोगों के लिए काफी अच्छे कंटेंट और भी लेके आऊंगा। तो यहाँ पे आप डोनेट करके कुछ भी जो भी आपको सही लग रहा है, अगर आप नहीं भी करना चाहते डोनेट तो कोई बात नहीं, यहाँ पे आप क्लिक हेयर पे क्लिक करके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस मान लेते हैं कि डाउनलोड करने का प्रोसेस तो देख लिया है, वैसे ही डाउनलोड करना है। ठीक है, जैसे आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके पास डाउनलोड हो जाता है। तो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि आपके पास डाउनलोड क्या होगा। यहाँ देख सकते हैं मैंने एक फोल्डर को खोल के रखा हुआ है। तो यहाँ पे मैंने एक फाइल रखी है, नोटपैड की फाइल है। ठीक है, अब 2000 GB का डाटा का अगर मैं आपको लिंक बाय लिंक दूंगा तो बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, आपको बार बार मेरे चैनल पे आना पड़ेगा, बार बार मेरे वीडियो पे आना पड़ेगा। तो इसलिए मैं आपको डायरेक्टली जब आप डाउनलोड करोगे तो आपको ये नोटपैड की फाइल डाउनलोड हो जाएगी। ठीक है, तो आपको बार बार मेरे चैनल खोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब इस नोटपैड की फाइल को डबल क्लिक करोगे। डबल क्लिक करने के बाद जो भी आपको यहाँ पे लिंक दिखाई दे रहा होगा उस लिंक को आप सिलेक्ट करोगे, राइट क्लिक करके कॉपी कर लेना। कॉपी करने के बाद आप आ जाओगे अपने किसी भी ब्राउजर में, जो भी ब्राउजर आप यूज करते हो वो ब्राउजर पे आओगे। आने के बाद आपका जो यहाँ पे एड्रेस बार होता है, इस एड्रेस बार पे वो लिंक को राइट क्लिक करके पेस्ट पे क्लिक कर देना और आप एंटर पे क्लिक कर देना कीबोर्ड से। जैसे आप एंटर पे क्लिक करोगे, जैसे आप लिंक पे क्लिक करते हैं तो आप आ जाओगे यहाँ पर। यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे की तरफ में काफी सारी चीजें आपको यहाँ पे दिखाई देगी, बहुत सारे आपको फाइल्स यहाँ पे दिखाई देगी। 2000 GB है तो आपको डेफिनेटली काफी सारी फाइलें हैं, इकट्ठा आपको डाउनलोड नहीं करना है। यहाँ पे जितनी भी फाइल्स आपको दिखाई दे रही है, यहाँ पे आपको कुछ ट्यूटोरियल भी दिखाई देंगे।
ट्यूटोरियल भी आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं धीरे धीरे करके, जरूरी नहीं कि आप एक साथ ही डाउनलोड करें। तो मैं आपको यहाँ पे एक तरीका दिखा देता हूँ। तो चलो मान लेते हैं यहाँ पे हम लोग किसी भी एक फोल्डर में चलते हैं, जस्ट लाइक चलो ये वाला सेकंड वाला पे चलते हैं, ये जो 2D एनिमेशन लिखा है इस पर डबल क्लिक कर लो, ये सारे फोल्डर है, डबल क्लिक कर लेना। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे 2 फोल्डर है, अगर दोनों को डाउनलोड करना है तो ये जो लाइन दिख रही है आपको 3 डॉट्स दिख रहे हैं, क्लिक करो। यहाँ पे क्लिक करने के बाद डाउनलोड लिखा आता है, डाउनलोड पे क्लिक कर देना। जैसे आप डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका साइड में डाउनलोड होता हुआ आपको दिखाई देगा। जैसे ये डाउनलोड चालू हो जाएगा फिर आपकी फाइल सेव हो जाएगी। ऐसे ही करके आपको डाउनलोड करना है। गूगल ड्राइव का लिंक है, आप अपने हिसाब से डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ से आप बैक चलेंगे अगर हम लोग तो यहाँ पे देख सकते हो कि जो मैंने फाइल डाउनलोड पे अभी लगाई थी वो यहाँ पे आ चुकी है। डाउनलोड के लिए ऑप्शन आ गया है आईडीएम के अंदर। 123 MB की फाइल है, जस्ट आपको यहाँ पे स्टार्ट डाउनलोड पे लगाना है, वो आपकी फाइल आ जाएगी। तो ऐसे ही करके आपको यहाँ पर डाउनलोड करना है। अगर आप फोल्डर के अंदर नहीं जाना चाह रहे हो, डायरेक्टली डाउनलोड करना चाहते हो, तो यहाँ पे भी आपको 3 डॉट्स दिखाई देंगे। यहाँ पे क्लिक करके आप डाउनलोड पे क्लिक कर दोगे तो आपकी जो फाइल है वो डाउनलोड होना चालू हो जाएगी। तो बेसिकली आज का मेरा सब्जेक्ट यही है। आज मैं आप लोग को वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड 2000+ GB का डाटा प्रोवाइड कर रहा हूँ। बहुत ही बड़ा डाटा है। अगर ये डाटा आपके पास आ जाता है तो आपको वीडियो एडिटिंग करने के लिए और भी किसी चीज की जरूरत नहीं पड़ेगी, सब कुछ आपको यहाँ पे मिलने वाला है। ठीक है, आपको यहाँ पे आइकन्स, टेक्स्ट फाइल वगैरह जो होती है, जो आप इफेक्ट्स वगैरह डालते हैं, लाइटिंग इफेक्ट डालते हैं, मोशन इफेक्ट्स वगैरह डालते हैं, या फिर जो भी होता है टाइटल लिखने के लिए कुछ भी, एसएफएक्स वगैरह भी जो होता है, एफएक्स वगैरह भी होता है, प्रोजेक्ट फाइल वगैरह भी होता है, सारी चीजें आपको यहाँ पे आपको मिलने वाला है। फोल्डर के अंदर फोल्डर मिलेगा आपको, फोल्डर के अंदर फाइल्स मिलेगी, आपको डाउनलोड करना है तो बेसिकली फोल्डर ही डाउनलोड कर लेना अपने इंटरनेट के अकॉर्डिंगली। तो यही थी फाइल मेरी गाइस। मैं आप लोगों को किसी फाइल के अंदर काम नहीं करके दिखाने वाला हूँ क्योंकि मैं वीडियो एडिटिंग नहीं करता हूँ, लेकिन मेरे पास ये डाटा था तो मुझे आप लोगों को प्रोवाइड करना था, तो मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है, अगर आपको इसी टाइप के वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड या फिर फोटो एडिटिंग से रिलेटेड बहुत ही बड़े बंच पैक में आपको अगर चाहिए, कम्बो पैक में चाहिए, तो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे मैसेज जरूर करें। मैं आप लोगों के लिए जरूर उसका वीडियो बनाऊंगा। डाउनलोड का तरीका मैंने आपको बता दिया, अगर आपको अच्छा लगे तो डाउनलोड करें और अपने हिसाब से इसको यूज करें। तो मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। I hope you guys enjoyed the video. If you really did, do not forget to like, comment, share, and of course subscribe to my channel. Thank you so much guys for watching. Love you guys. Mwah.